अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर्स हो, इंस्टाग्राम को यूज करते हो, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ इंस्टाग्राम और इंस्टाग्राम की जो रील्स होता है उसके अंदर जो है कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है, कुछ बग चल रहे हैं, जिस कारण से हमें कुछ प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ रहा है। काफी पर्सन के डीएम्स वगैरह आ रहे हैं, काफी पर्सन के कमेंट्स आ रहे हैं यूट्यूब चैनल पर, जो कि कह रहे हैं कि भाई हमारी रील्स की वीडियो विद म्यूजिक के साथ में गैलरी में डाउनलोड नहीं हो रही है, या फिर जब हम अपनी रील्स की वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं वहां पर से वो डाउनलोड का ऑप्शन ही गायब हो गया है। कुछ लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि भाई इंस्टाग्राम पर हम स्टोरी को लगाते हैं तो वहां पर जैसे ही हम स्टोरी को शेयर करते हैं और वो जो उसके अंदर स्टोरी के जो म्यूजिक होता है, म्यूजिक की आवाज नहीं आ रही है, अगर आती तो लास्ट में आती है। कुछ लोग कह रहे हैं कि शुरू में आती है, लास्ट की गायब हो गई है। तो इस तरह की तमाम जो प्रॉब्लम्स है उनको फेस करना पड़ रहा है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इन सभी प्रॉब्लम्स को सोल्व कैसे करना है, इनका सॉल्यूशन क्या है, और मैं बताऊंगा कि ये जो प्रॉब्लम आपको आ रही है वो क्यों आ रही है, किस वजह से आ रही है। सारी चीजें इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है, वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं आईजी हेल्प यूट्यूब चैनल। चैनल पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो, ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। इंस्टाग्राम के अंदर जब भी कभी कोई न्यू अपडेट आता है, न्यू फीचर्स ऐड होता है, इंस्टाग्राम के अंदर हो या फिर इंस्टाग्राम रील्स के अंदर, तो हमें इस तरह की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। इस तरह का जो ये प्रॉब्लम हमारे सामने आ रहा है कि हमारी रील नहीं डाउनलोड हुई है, वहां से डाउनलोड का ऑप्शन गायब हो गया है, तो ये जो प्रॉब्लम आती है वो तब आती है जब इंस्टाग्राम के अंदर अपडेशन चलती है। तो इंस्टाग्राम के अंदर फिलहाल अपडेशन चल रही है। आने वाले जो है कुछ हफ्तों में आपको इंस्टाग्राम के अंदर जो है नए नए अपडेट, नए नए फीचर्स देखने को मिलेंगे, जो कि रील्स के अंदर भी देखने को मिलेंगे और इंस्टाग्राम के अंदर भी आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो प्रॉब्लम्स हमें आती है वो तब आती है जब इंस्टाग्राम के अंदर अपडेशन चलती है, और अपडेशन चल रही है, इसीलिए हमें इन सभी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। अगर आप ये सोच रहे हो कि हमारे अकाउंट के अंदर कोई प्रॉब्लम है, हमारे इंस्टाग्राम की सेटिंग खराब है, तो ये गलत है। आप ये मत सोचो, आपका अकाउंट बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे भी 1 से 2 अकाउंट ऐसे हैं जिनमें इस तरह की प्रॉब्लम्स को हमें फेस करना पड़ रहा है। तो ये आने वाले अपडेट के साथ में ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी। अब बात करते हैं जो प्रॉब्लम्स आपको आ रही है उनको आप कैसे फिक्स कर सकते हो। तो चलिए इसमें मैं आपको जो है कुछ चीजें बता देता हूं। जैसे कि अगर आप किसी की वीडियो को पसंद कर रहे हो, रील्स पर उसको डाउनलोड करना चाहते हो विद म्यूजिक के साथ में, तो पहले आप इस तरह से उसको डाउनलोड करते थे, उसके शेयर पर क्लिक करते थे, उसको जो है स्टोरी पर ले जाकर के ऊपर में कॉर्नर में डाउनलोड का ऑप्शन आता था, वहां पर क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर लिया करते थे। विद म्यूजिक के साथ में वो डाउनलोड हो जाया करती थी। लेकिन अभी क्या हो रहा है, कुछ लोगों को वो डाउनलोड का ऑप्शन ही नहीं दिखाई दे रहा है, उनको वो शो नहीं हो रहा है, और कुछ लोगों को अगर शो हो रहा है तो उनकी जो वो वीडियो जब डाउनलोड होती है तो विद म्यूजिक के साथ में डाउनलोड नहीं हो रही है। तो ये प्रॉब्लम उन लोगों को आ रही है। अब मैं आपको बता दूं इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हो। आपको जो है गूगल पर जाना है, प्ले स्टोर पर नहीं जाना है, गूगल को ओपन करना है, वहां पर से आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिसका नाम है स्नैपट्यूब एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में, इंस्टॉल करने के बाद में, आप उस वीडियो को इस एप्लीकेशन की मदद से डाउनलोड करेंगे। किस तरह से करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूं। आपको रील्स के अंदर जाना है, वहां से जिस भी वीडियो को जो है आपको डाउनलोड करना है उस वीडियो को चलाएंगे, उसके 3 डॉट पर क्लिक करेंगे, वीडियो के लिंक को कॉपी करेंगे। जैसे लिंक को कॉपी करेंगे आप उस एप्लीकेशन के अंदर जाएंगे जो आपने डाउनलोड की है, वहां पर आपको एक डाउनलोड का पॉपअप देखने को मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में जो है आपकी जो वो वीडियो होगी विद म्यूजिक के साथ में आपकी गैलरी के अंदर डाउनलोड हो जाएगी। बात करते हैं कि अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि आप जो है इंस्टाग्राम की स्टोरी पर कोई भी म्यूजिक के साथ में स्टोरी लगा रहे हैं या फिर वीडियो लगा रहे हैं, उस वीडियो की आवाज लास्ट से गायब हो जाती है, शुरू से गायब हो जाती है, या फिर बीच से गायब हो जाती है, तो इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। इसके लिए आपको वेट करना होगा, आने वाले अपडेट के साथ में ये प्रॉब्लम आपकी फिक्स हो जाएगी। इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। बात करते हैं कि अगर आपको इंस्टाग्राम के अंदर ही, रील्स के अंदर एक इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि आप जो है अपनी वीडियो को रील्स पर शेयर नहीं करना चाहते, उसको डायरेक्ट बना करके अपनी गैलरी के अंदर सेव करना चाहते हो विद म्यूजिक के साथ में। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि रील्स पर अपनी वीडियो को शेयर नहीं करते, वो सिर्फ रील्स पर वीडियो को बनाते हैं और रील्स पर शेयर नहीं करना चाहते, उसको डायरेक्ट विद म्यूजिक के साथ में जो है अपनी गैलरी के अंदर सेव करना चाहते हैं। तो उनको भी यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है, या तो उनका डाउनलोड का जो ऑप्शन होता है वो ही गायब हो गया है, वो दिख नहीं रहा है, वो उससे डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, या फिर अगर वो डाउनलोड कर पा रहे हैं तो उनका जो म्यूजिक होता है वो गायब हो गया है। तो मैं आपको इसका एक तरीका बता देता हूं जिसमें जो है आप उसको फॉलो करेंगे, उसके बाद में आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हो? जैसे ही आप अपनी वीडियो को बना लेते हो, बनाने के बाद में आप उसको ना ही ड्राफ्ट के अंदर सेव करो और ना ही आप उसको जो है रील्स पर शेयर करो, आप उसको स्टोरी पर लगाओ। अब आप ये सोच रहे होंगे स्टोरी पर लगाएंगे तो सबको स्टोरी दिख जाएगी। जी नहीं दिखेगी। मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ। आपको स्टोरी को लगाना है क्लोज फ्रेंड के साथ में। वहां पर 2 ऑप्शन आते हैं, पब्लिक और एक आता है क्लोज फ्रेंड। तो क्लोज फ्रेंड बना लीजिए,
फैमिली मेंबर को किसी को भी बना सकते हो, या फिर जो है आपके पास में एक्स्ट्रा अकाउंट पड़ा हुआ है तो उसको बना लीजिए। क्लोज फ्रेंड के साथ में उस स्टोरी को लगाएं जो आपने रील्स बनाई है। उसके बाद में जब वो स्टोरी लग जाएगी तो स्टोरी पर जाएं और वहां पर जाकर के एक ऑप्शन आता है डाउनलोड का, डाउनलोड कर लें। विद म्यूजिक के साथ में आपकी गैलरी के अंदर वो सोल्व हो जाएगी। कुछ लोगों को यहाँ पर एक प्रॉब्लम और आ रही है कि इंस्टाग्राम की जो रील्स होता है उसकी जो ड्राफ्ट की वीडियो जो उन्होंने ड्राफ्ट के अंदर सेव की हैं वो उनकी ओपन नहीं हो रही है, और अगर कुछ लोगों की ओपन हो रही है जब वो उसको डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो वहां से डाउनलोड का ऑप्शन गायब हो गया है। तो इसका भी कोई सॉल्यूशन नहीं है, इसको भी जो है आपको वेट करना है। आने वाले नेक्स्ट अपडेट में ये भी प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो जाएगी। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।